हेलो फ्रेंड्स, क्या आपके आसपास भी ऐसे लोग हैं जो रात में दांत खटखटाते हैं या दांत चबाते हैं? इसको हम ब्रक्सिज्म कहते हैं और इसके बहुत से कारण हो सकते हैं, जैसे दिमागी रूप से ठीक ना होना, ज़्यादा टेंशन का लेना या फिर ज़्यादा महत्वाकांक्षी विद्यार्थी या मैग्नीशियम की कमी होना। और इससे दांतों पर और हमारी मांसपेशियों पे बुरा असर पड़ता है। हमारे दांत कमज़ोर हो जाते हैं और हमारे मुंह की मांसपेशियों में दर्द हो जाता है। इसके उपचार के लिए नीचे दिए गए लिंक पे क्लिक कीजिए और फुल वीडियो देखिए। धन्यवाद।